Hello friends, welcome to Typho Study. Today we are discussing about treatment of cold and fever. तो सर्दी और खांसी जुकाम बुखार में हम क्या करेंगे। जिन पेशेंटों को कोल्ड के साथ फीवर है उनमें हम जीरोडोल एसपी का यूज करते हैं, जो फीवर को कम करके हमारे बॉडी में जो दर्द हो रहा है उसमें आराम देता है। और कोल्ड में जैसे किसी को सूखी खांसी है, ड्राई कफ है, तो उसमें हम कोडिस्टार का यूज करते हैं। जिन पेशेंटों को खांसी के साथ साथ बलगम की भी प्रॉब्लम है, तो जो हमारे चेस्ट में बलगम है उसको निकालने के लिए एक्सपेक्टोरेंट का यूज करते हैं, जो बलगम को पतला करके उसे निकालने में मदद करता है, जिसमें एम्ब्रोक्सिन है, टर्बुटालिन है, इनका कॉम्बिनेशन यूज करते हैं। इसमें हम चेस्ट कोल्ड फैब्रेक्स प्लस, जिसमें पैरासीटामोल, फेनाइलएफ्रिन, सिट्रजिन, इनका कॉम्बिनेशन होता है। इनके काफी पॉपुलर ब्रांड नेम हैं, जैसे कि फैब्रेक्स प्लस, और मैं आपको दिखा दूंगा जो भी इसके मार्केट में और भी ब्रांड नेम है। इसके साथ साथ हम फ्रेंड्स जो कोल्ड हुआ है वो बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन है या कॉमन कोल्ड है, उसमें हम एक एंटीबायोटिक का यूज करते हैं, एजिथ्रोमाइसिन। हालांकि ये वायरस पे तो अपना कोई इफेक्ट नहीं दिखाती है, लेकिन वायरस में हमारी बॉडी ऑलरेडी वीक होती है, तो कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो हमारी बॉडी को और ज्यादा नुकसान ना पहुंचा पाए। इस वजह से हम एंटीबायोटिक को ऐड करके वायरल फीवर में भी चलाते हैं, जिससे पेशेंट को और दिक्कत ना हो। जिसमें एजिथ्रोमाइसिन है हमारी, सेबोटोक्सिम है, और नॉर्मल फीवर और कोल्ड में हम सेबिक्सिम, जो कि सेफलोस्पोरिन ग्रुप की 3rd जनरेशन की मेडिसिन है, एंटीबायोटिक, उसका यूज करते हैं। इसके साथ साथ जिन पेशेंटों को अस्थमा की प्रॉब्लम है या सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, तो जैसे सल्बुटामोल है हमारा एंटी अस्थमेटिक। जैसे काफी लोगों को अस्थमा की प्रॉब्लम है, तो उसमें हम फ्रेंड्स अस्तालिन है जो उसका यूज करते हैं, बेटनीसोल जो स्टेरॉइड है उसका यूज करते हैं। और अकॉर्डिंग टू कंडीशन, पेशेंट की कंडीशन क्या है, उसके अंदर जो सिम्टम आ रहे हैं वो क्या है, उसी के अकॉर्डिंग हम पेशेंट को का ट्रीटमेंट करते हैं। साधारण कोल्ड फीवर में हम चेस्ट कोल्ड, और अगर ड्राई कफ है तो उसके लिए कोडिस्टार, कोडिन का यूज करते हैं। और अगर कफ वगैरह है तो जो म्यूकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी के सिरप होते हैं उनका यूज करते हैं, जैसे कि